गाइस, तो कैसे आप लोग, स्वागत है एक बार फिर से हमारे नए ब्लॉग वीडियो में। आज हम आप लोगों को दिखाने वाले हैं पटना का चिड़ियाघर। जी हाँ, जो कि पटना में स्थित है, जिसे पटना जू बोलते हैं। तो उधर हम आप लोग को आज घुमाने वाले हैं। ठीक है, तो आइए हमारे साथ बने रहिए, फिर मिलते हैं आपसे पटना के चिड़ियाघर में। ठीक है। साथ हम